to welcome each and everyone present out here today. My wonderful, prestigious media. Good afternoon. Aren't you people going to say good afternoon at least? Good afternoon. Acha, hello. Hi, Sastrikal. Aha, that's better. Sastrikal, everybody. Sastrikal. Okay, so that sounds better because we are going to unveil the latest addition to Madame Tussauds Delhi, the wax figure of the Surma of fashion. And we know him as the iconic judge of the film industry and the connoisseur of swag. कई लोग इन्हें दिल को जीतने वाला दिलजीत कहते हैं, कई लोग इन्हें बहुत प्यार से बहुत कुछ कहते हैं. But ladies and gentlemen, today is that historic day that we are going to unveil this great surprise for all of you. Well, today is that iconic day with Diljit Dosanjh that he's going to make his place in the history as the first ever turban figure in the Madame Tussauds. International celebrities like Shah Rukh Khan, the King Khan himself, Sachin Tendulkar, Ranbir Kapoor, Virat Kohli, David Beckham, Lata Mangeshkar ji, and who not? Everybody is right here. So why not him? Ladies and gentlemen, we are going to be a part of this historic moment. Well, Diljit's fans have left no stone untold. Dosto, I think Diljit Dosanjh ji ki following itni hai ki unke ek minute zyada bol diya na shayad. I feel ki unke seconds ke andar kisi bhi post pe sabse zyada likes, sabse zyada shares aate hain. He has been the most desirable wax figure for this place. Aur aaj se acha din ho hi nahi sakta tha to have your favorite Put Jatda coming to Madame Tussauds Delhi. So we are all excited, we are all geared up to welcome him out here. Well, I'm sure each one of you have been like extremely excited like we are with the team of Madame Tussauds Delhi. But before we make this formal move proceeding, I am going to talk about which is something really, really needed at this hour. Well, with a visitor turnout of about 10 million every year, Madame Tussauds is one of the world's most famous wax attractions in the world, operating for more over 250 years. Thai so sad, that's indeed a very, very fabulous thing. Well, the attractions which are spread over 23 unique locations around all across the globe, and they are everywhere: New York, Shanghai, Amsterdam, and the base where the story started from, that's London, of course, the dream place for everybody to be at. Well, ladies and gentlemen, in India, हमारे भारत में हमारे भारत की सबसे happening, of course, the crowned city, Delhi, दिल्ली में 1 दिसंबर 2017 को Madame Tussauds यहाँ दिल्ली में लॉन्च किया गया और तब से लेकर अब तक इतनी फैन फॉलोइंग आई थिंक दिल्ली की है तो Madame Tussauds की भी है. So proceeding further, Madame Tussauds has brought alive to thousands of celebrities, stars and heroes, and mind-blowingly accurately to the every detail they've made out. And they have been given an opportunity to literally step into the limelight with your favorite stars and personalities. And so they can, you know, get a feel of them, and you can get your selfies done, you can get your pictures done with them. Well, Madame Tussauds has been owned by Merlin Entertainments PLC, which is a global leader in location, family-based entertainment, and is also Europe's number one and the world's second largest visitor attraction operator. Ladies and gentlemen, before we talk much lively and much loudly about it, I am going to invite somebody really important out here to welcome you all. So I'm going to request our very dear Mr. Anshul Jain, the General Manager Director, Merlin Entertainments India Private Limited, to please address the audience. So zara ek bar zordar taaliyon ke saath unka swagat karai jaye. Come on everybody. Here we have the gentleman. मैं इनकी जितनी तारीफ करूं उतनी कम है, मगर इससे पहले ये पूछना जरूरी बनता है कि लड़कियां कितनी एक्साइटेड हैं? गर्ल्स आर यू? थोड़ा ये तो दिस इज नॉट माय टाइम. एक बार होल आर यू पीपल एक्साइटेड? ये चंदे फटे. ये वेरी एब्सोल्युटली. एंड हाउ अबाउट द मेन आउट हियर, आर यू एक्साइटेड? ओके सी, ये वो है जिनके फॉलोअर्स इतने
ज्यादा है, ये जो ट्रेंड सेट कर देते हैं उसे ही फॉलो किया जाता है. He has been the most and the very, very, very most loved celebrities in our industry. ये वो है जिन्होंने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री, म्यूजिक इंडस्ट्री से अपना सफर स्टार्ट करा और आज वो बॉलीवुड में मूवीज कर चुके हैं. इंडिया से ज्यादा तो इंडिया से बाहर रहते हैं. सिर्फ इंडिया में इनके फैंस नहीं है बल्कि इंडिया से बाहर भी इनके अनगिनत करोड़ों फैंस हैं. और सबसे ज्यादा जो आज की डेट में मैटर करता है, यू नो, जिसके लिए हमारी मीडिया पॉपुलर है, उतना ही सोशल मीडिया सपोर्ट इन्हें मिलता है. ये वो है जिन्हें अब हम यहाँ दो रूप में देखने वाले हैं. आर यू पीपल रेडी? लेडीज एंड जेंटलमैन, विद दिस वी प्रेजेंट टू यू ऑल से काफी मेहनत की इनकी टीम ने. मैंने तो सिर्फ एक दिन बस मैनेजमेंट दिए, हाँ थोड़ा टाइम लगा क्योंकि एक एक चीज बारीकी से जितना खूबसूरत वो बना है इसीलिए उनका टाइम तो लगना ही था. सो हैप्पी एंड ब्लेस्ड. ओके, आर यू पीपल रेडी टू मीट अनदर दिलजीत दोसांझ? यस, मुझे देखो, मुझे वो पंजाबी वाला शोर चाहिए. आर यू पीपल रेडी? ये सो लेडीज एंड जेंटलमैन, लेट्स अनवील. Can we have the remote, please? And here we present to you all. Same button, huh? Diljit Dosanjh. Yes. Wow. So that is something like watching two Diljit Dosanjh at one time. Kitna ta lagta hai? How are you feeling? Bol rahe hai asli mein lagti. Diljit ji, 200 measurements liye the 6 mahine pehle. Kya result hai? Amazing ji, jo darji hai wo bada kamal ka hai. Actually, Arushi ji ki puri team ne, jo Madam Dosanjh ki puri team hai, unhone bahut mehnat ki. I'm very happy. Wow. Okay, so let's talk about this, ladies and gentlemen. हमारी मीडिया हमारे बीच मौजूद है और जो भी लोग कुछ सवाल पूछना चाहते हैं दिलजीत जी से, वो यहाँ मौजूद है.
मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि पहले आप लोग अपने अपने माइक्स हैंड ओवर कर दीजिए, पोडियम प्लीज आगे ले आए, सो दैट माइक सेट करके क्वेश्चन आंसर्स के लिए ना सेंटर कर दीजिए और ये लीजिए भाई सर सेंटर सर आप मेरी अपनी होती है चॉइस, कोई मेरा डिजाइनर तो है नहीं, मैं आप ही होली सोली कर लें। तो तुसी आज ना पोज कितना तो ऐ पोज तुसी मतलब की सोच दे वैसे उस टाइम उठे काली तुम्हारे दिखती वैसे या की सिखा दस सही ये पोज दिए अरुषि जी मैम के साथ एक गोरी मैडम आए थे तो मैं तो स्माइल करके करवा रहा था तो उन्होंने बोला कि मुझे थोड़ा स्वैग चाहिए तो आप ऐसे खड़े हो तुम ऐसे खड़े हो ओके एनीवन एल्स अगर आप इसी कोई सवाल पूछना चाहते हैं दिलजीत जी को हाय दिलजीत दिस इज पूजा फ्रॉम कोपी न्यूज आपसे पूछना चाह रही थी इट्स लाइक अ ड्रीम कम ट्रू आपका मैंने भी सॉन्ग यहां पर स्टेज पर लगा है एक स्टेच्यू क्या रिएक्शन था व्हेन यू गॉट द फर्स्ट कॉल हां तुसी क्या ड्रीम कम ट्रू मैं एक्चुअली ड्रीम कम ट्रू ही नहीं कहूंगा क्योंकि मेरा ड्रीम भी नहीं थी ये इतनी बड़ी चीज है कि शायद मैं कभी इसका सपना भी नहीं सी लिया सो पता नहीं की अंग्रेजी शब्द पढ़ूंगा ना ड्रीम कम ट्रू तो भी होते हैं मैं ऐसा सोचे नहीं सी कभी मैडम प्रसाद खुद जान दी मेरी एक दो बार इच्छा हुई बट मैं नहीं जा सके पहले एकदम सब अपनी बड़े लाइन बहुत लंबी सी बात को मैं लंदन गया सी फर्स्ट टाइम देन सेकंड टाइम भी सब अपनी बड़े हो मैं जब फर्स्ट टाइम आया मैडम प्रसाद का मेरा अपना मैक्स फिर गया तो हम हैप्पी क्या कोई गीत कुछ गाना सुनाएंगे अपने से नेक्स्ट स्टेज को देखकर केड़ा फील करते हो मतलब कैसे आप फील करते हो कि कैसे आपको ये कैसा फील होता है सारा जो ये आपको जो खिताब दिया नहीं एक्चुअली फील करना नहीं चाहिए था बंदे ने फिर भी क्यों कर रहा है मैं बस कंट्रोल ही करता फील बट किसी की आगे बॉलीवुड की आगे जाते हैं बॉलीवुड से एक गुड न्यूज़ फिल्म है अक्षय कुमार और करीना कपूर जी कियारा आडवाणी एक फैमिली फिल्म होगी सो वो आ जानी है देन एक अर्जुन पटियाला करके एक बॉलीवुड फिल्म एक पंजाबी फिल्म छड़ा सो दो तीन फिल्म दो चार गाने बस आही कुछ बल्ले हो रहा है की ऑल द वेरी बेस्ट टू यू एवरी जो काम कर रहे हो थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच थैंक यू ओके एनीबॉडी एल्स घटा घूमना जी शाम को फ्लैट है वापस जाना पैना दरबार इतने गुरुद्वारा साहब तो मत्था टेकेंगे जाके बाकी होर घूमण का मौका नहीं मिलना शाम की फ्लैट राइजिंग स्टार यस यस अमेजिंग अमेजिंग एक्सपीरियंस उत्थे शंकर महादेवन जी हैं उत्थे उन्हों की सारी टीम है जी जो मैं नवे सिंगर्स सुनता बहुत कुछ सीखने मिलता काली जन गुड गुड क्वेश्चन पर जट है तगड़ा कोई नहीं ओके दिलजीत जी एक गल पूछनी थी साडे मीडिया वालों बहुत सारे क्वेश्चन पुट किए गए हैं मैं लगता है
कुड़ियां तो बड़ी कंफर्टेबल है, ये मुंडे कुछ पूछते नहीं पे, देयर आर ऑल कीपिंग देयर आई हियर एंड हियर, वो बस यही जज करने जा रहे हैं कि ए एग्जैक्ट कॉपी, मतलब तुसी कितनी बार मिलन आओगे वाले जी जी मैं दिवाली तो सारे देती हूं ठीक है ते कोई स्पेशल मिठाई मिठाई का डब्बा है कुछ लेके भी आओगे नहीं मैं कहना फिट रहे जी अच्छा फिटनेस से याद आया अभी 6 महीने पहले अगर मेजरमेंट्स लिए गए थे 200 मेजरमेंट्स पूरे तो 200 में तो खरे उतरे यू सेड 400 में खरे उतरे लेकिन ये बॉडी और इस बॉडी में फर्क तो नहीं आएगा फ्यूचर में मैं ट्राई करूंगा ना मैं और वो जो अभी थोड़ा सा फर्क आए सिक्स पैक एब्स आ गए हैं और मैं ट्राई कर लूंगा और बॉडी हो जाए मतलब और बेटर बॉडी बनानी है और बेटर तो सिर्फ पहले कोई मतलब पहले से इतने ज्यादा यूथ आइकॉन हो सब लोग को यू नो एवरीबॉडी जस्ट वांट कि हम दिलजीत दोसांझ जैसे लगे तो उस बारे में क्या कहना है आई डोंट नो मैं कभी तो फील नहीं किया बट जे कोई तो फील करता है सब अच्छा एक छोटा सा सवाल और अब कल से लोकल यहां पे लोग आना स्टार्ट कर देंगे एंड आई एम श्योर कि सबसे पहले वो ये स्टैचू हमारा बहुत खास फिगर ढूंढेंगे और यहां आके सबसे पहले सेल्फीज यहीं ली जाएगी सबसे पहले फोटोज यहां ली जाएंगी तो कल से क्या हैशटैग क्रिएट होने वाला है कि सारी फोटोज पहुंचे सब तो पहले तो सरदार भगत सिंह होना दी थे वैक्स फिगर लगी हुई है उधर फोटो लेनी चाहिए फेवरेट तो मैं 10 घंटे दो मिनट पहले हिंदी जो मर्जी ला दो अच्छा पंजाबी इंडस्ट्री में पंजाबी किसका सारे दे लग सकते दिल्ली इतने पंजाबी है सारे दे लग जाने मैं लंदन में था मेरे शो से लास्ट ईयर
देन मेरे मैनेजर है वहाँ पर एक, उन्होंने मुझे काका बजी, उन्होंने शेयर की थी कि ऐसे ऐसे करके हैं, मुझे समझ नहीं आया दो मिनट, उसके बाद फिर मैं नाम को मिले ये जो वैक्स फिगर है, क्या हम पूरी लाइफ के लिए इस वैक्स फिगर को दिलजीत दोसांझ जी के इन कपड़ों में देखेंगे या कुछ चेंजेस होंगे? नहीं 100% मैं मेरा तो क्या अनुषि जी दिवाली में सारे चेंज करते रहे पाकदा रख भी अपना चेंज करते रहे करेंगे हाँ ये सब तो बहुत मेरे कपड़े बदल रहे हैं मैं तो कपड़े बहुत है तुसी भेजते रहना चेंज करते हाँ मैं सोर्स नहीं ना करता मैं आप खरीदना कपड़े बाकी बॉलीवुड वाले सोर्स करते कपड़े के ही ये तो सबको स्नैपचैट से पता है मैं कपड़े बहुत फालतू कपड़े मुझे ऐसा लगता है आप उन सेलिब्रिटीज में जो गुची और लुई वुइटन खो जाते हैं भाई आए हैं ये वाला रिलीज ओके आप में से कोई कुछ पूछना चाहता है एनी ऑफ द मीडिया थैंक यू ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਿਆਰੀ ਜਦੋਂ ਮੈਜਰਮੈਂਟ ਹੋਏ ਸੀ ਹੁਣ ਹੈਗੇ ਹੁਣ ਚਲੋ ਚੱਕਰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਸਾਲ ਕਾਫੀ ਬਸੇ ਜੀ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਸਵੇਰ ਦੇ ਵੇਟ ਕਰਦਾ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤੀ ਫਲਾਈਟ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ 2 ਘੰਟੇ ਏਅਰ ਇੰਡੀਆ ਦੀ 2.5 ਘੰਟੇ ਲੇਟ ਸੀ ਮੈਂ 3:30-4 ਵਜੇ ਆਇਆ कोई मीडिया कुछ और पूछना चाहते हैं? ओके दिलजीत जी आज पहली बार यहाँ मैडम टुसॉड्स दिल्ली में हम कुछ खास कराने जा रहे हैं आपके कुछ फैंस हैं ये थोड़ा गलत है लाइन कुछ नहीं है बहुत सारे अनगिनत फैंस हैं लेकिन कुछ 4 फैंस हमारे पास यहाँ मौजूद हैं आई वुड लाइक टू कॉल इट एज अ फैन ग्रीट मोमेंट मैं बुला सकती हूँ हाँ प्लीज प्लीज कैन वी हैव फैंस विद अस आ जाओ आ जाओ भाई आ जाओ या हो गया भाई भाई नीचे हो जाए अरे भाई हो जाए थैंक्स इंडिया फैंस आए से एक्चुअली इन्हें करके ही होता है सारा कुछ सो इसलिए फैंस मेरे सारे स्पेशल है इन्होंने मैंने टैग किया कि असं बाहर खड़े हैं सानू बुला लो प्लीज सब आई नो ये कल तो सारे लिए सारे आ सकते हैं बट अज सारे नहीं आ सकते बट मैं मिस करता जो सारे अंदर आ सकते होंगे फिर बहुत बढ़िया थैंक यू मैं भी बहुत बड़ी फैन है
मैं 8 साल पहले थोड़े नाल पहला शो किया सी अच्छा तब तो लेके आज तक आई थिंक एक पहला मोमेंट है दो दिलजीत नाल फोटो प्लीज ले लीजिए भाई थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच दिलजीत दोसांझ जी एंड गॉड ब्लेस यू